और उसको फिर अपन 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका निकल जाएगा कि 1 लीटर में कितना माइलेज दे रही है। ठीक है, तो अभी मैंने ये फ्यूल टैंक के कनेक्शन को हटा दिया है जैसे कि आप देख पाएंगे। तो अभी हम बाइक को स्टार्ट करके छोड़ देते हैं जिससे कि जो भी इंजन में पेट्रोल हो वो पूरा बर्न हो जाए। तो अभी जैसे देख पाएंगे गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, मतलब पूरा पेट्रोल इंजन का ख़त्म हो गया। ठीक, अब हम इसको कनेक्ट करेंगे यहाँ पे। तो ये मैंने एक्सटर्नल बॉटल को कनेक्ट कर दिया। अब अपन इसमें 100 ml पेट्रोल डालेंगे। ये है हमारे पास 100 ml वो पेट्रोल। गाइस ये नॉर्मल पेट्रोल है, कोई प्रीमियम पेट्रोल नहीं है। ठीक, तो गाइस ये मैंने इसमें 100 ml पेट्रोल फिल कर दिया। राइड स्टार्ट करने से पहले इसको मीटर को अपन ट्रिप मीटर इसका 0 सेट कर देते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ पे अभी ट्रिप मीटर है 164 किलोमीटर। ये अभी 0 पे सेट नहीं हो रहा है, तो अपन इसी पे चेक करके देखते हैं। अभी 164 है इनिशियल रीडिंग, फिर अपन चला के देखेंगे फाइनल रीडिंग क्या होती है। फिर उसमें से 164 हटा देंगे तो फिर इसका निकल जाएगा कि 100 ml में कितने किलोमीटर चली। ठीक है, तो अभी हम यहाँ से राइड स्टार्ट करेंगे। गाइस आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लो क्योंकि मैं फ्यूचर में मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करने वाला हूँ। तो फिर वहाँ पे अपनी करंट लोकेशन पोस्ट कर दूँगा तो आपको पता लग जाएगा कि मेरी करंट लोकेशन क्या है। और शायद मैं उस टाइम आपके सिटी में भी रहूँ। और ऐसे में यूट्यूब से रिलेटेड जो भी पोस्ट होते हैं इंस्टाग्राम पे पहले ही बता देता हूँ। तो गाइस अब बाइक स्टार्ट नहीं होती, मतलब इसका पूरा पेट्रोल ख़त्म हो चुका है। तो अब देखते हैं इसकी फाइनल रीडिंग। तो गाइस यहाँ पे जो फाइनल रीडिंग है वो है 167.1। तो यहाँ पे जो इसकी फाइनल रीडिंग है वो 167.1 और इसकी इनिशियल रीडिंग थी 164। तो यहाँ पे ये बाइक 100 ml में वो 3.1 किलोमीटर चली। और गाइस यहाँ पे राइड वाली कुछ क्लिप्स मिस हो गई हैं क्योंकि मेरे एक्शन कैमरा की बैटरी ख़त्म हो गई थी। लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ पे जो मैंने राइड किया है यहाँ पे मेरी जो स्पीड थी, मेरी स्पीड 30 से 70 के बीच में वेरी करी है। और ट्रैफिक भी था, ट्रैफिक बहुत नहीं था क्योंकि सुबह का टाइम था तो थोड़ा बहुत ट्रैफिक था। तो गाइस ये जो माइलेज निकला है ये आप बोल सकते हैं ओवरऑल माइलेज, मतलब ये अगर आप सिटी और हर जगह को कंबाइन करेंगे तो ओवरऑल माइलेज का 31 kmpl का होने वाला है।